जयपुर रेफर कर दियो, प्राइवेट में ले गए, जयपुर रेफर कर दियो भैया। मानते जयपुर थे भैया, मरो या आया मृत्यु ही आएगा। भरतपुर के मलाह गांव की इस दादी का दर्द भास्कर से बातचीत के दौरान झलक पड़ा। इनके पोते की मौत 22 सितंबर को गांव के स्वास्थ्य केंद्र से लाई गई सिरप से हो गई। जो काम खांसी हुआ था डिस्पेंसरी ले गए थे। वहाँ क्या दिया गया? जो काम खांसी सिरप। फिर क्या? पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें दैनिक भास्कर ऐप।